यहाँ क्या देख रही हो ये बड़े टैडी के साथ? वाओ, ये टैडी कितना प्यारा है। तो तुम सब क्या देख रहे हो? ओह, यहाँ तो जंगली जानवर है बहुत सारे। ओह, ये तो हाथी है और शेर है और ये गिलहरी भी है। ओह नो, ओह नो। तो इनको ये बेबीज देख रहे हैं। चलो बेबीज, इन्हें भगाते हैं। चलो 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 बेबीज, तुम इन्हें डंपर में डालो। चलो, ये रहा हमारा डंपर। ओ वाओ वाओ, ये कितना बड़ा डंपर है। चलो एक एक करके ना मैं लोड करती हूँ, वरना किसी को नुकसान पहुंचा देंगे। चलो चलो शेर तुम भी चलो, चलो हाथी भी चलो, हाथी तुम भी चलो, और लो बेबी तुम भी इसे साथ में लेकर जाओ। चलो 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 चलो, वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस। ओह, ये क्या है? ओह नो, ओह नो, यहाँ तो जंगली जानवर लड़ाई कर रहे हैं। हट जाओ हट जाओ हट जाओ। चलो बेबी चलो, बेबी तुम इसको फाइट से हटाओ, वरना ये मार देगा हाथी को। चलो टिशुम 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 टिशुम। वेरी गुड। चलो हाथी चलो, हाथी तुम बेबी को बिठाकर अपने पर चलो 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 चलो। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। चलो चलो चलो। वाह, उठो ट्रेन, उठो उठो उठो। ओ वाह, ये कितनी प्यार से चल रही है। ये तो फिर गिर गई। ओह नो, ओह नो, ओह नो। ट्रेन तुम्हें क्या हो रहा है? चलो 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 ट्रेन चलो चलो। ये तो नहीं चल पा रही है, अब क्या करें हैं? चलो अब। ओह वाह, ये तो राइडर बाइक है। राइडर बाइक यहाँ क्या कर रही है? ये तो यहाँ पिचक जाएगी पटरियों पर। चलो हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ। चलो तुम भी यहाँ से जाओ। चलो। ओह नो। ओह, तो यहाँ पे पैरेट क्या कर रहा है? पैरेट तुम यहाँ पटरी के बीच में क्या कर रहे हो? हटो। चलो चलो तुम भी यहाँ से जाओ। चलो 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 चलो। ओ वाह, ये तो पारी कितनी ट्रेन है। ये तो फिर से गिर गई है। चलो कोई बात नहीं। ओ वाह, ये कितना प्यारा टैडी है। क्या कर रहा है? हेलो टैडी, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तुम्हारे हाथ कितने नाजुक है। वाह टैडी। चलो और देखते हैं और क्या है हमारे पास। ओह नो नो नो, इस ऑटो को तो इस मंकी ने किडनैप करके रखा हुआ है। हट जाओ मंकी हट जाओ, इस ऑटो को छोड़ दो। बेबी ने यहाँ पर घूमने जाना है। हट जाओ हट जाओ हट जाओ। चलो जाओ, चलो चलो ऑटो चलो। चलो ऑटो तुम भी चलो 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 चलो। ओह नो, ये क्या ये क्या? बेबी की बोतल को शेर ने कब्जा करके रखा हुआ है। प्लीज छोड़ दो। देखो वहाँ पर बेबी रो रहा है। देखो यहाँ पे बेबी कितना रो रहा है। प्लीज इसकी बोतल को छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो। टिशुम टिशुम। ये लो बेबी, ये लो तुम अपनी बोतल पियो। ये लो ये लो ये लो, प्लीज रो मत। ओ वाह बेबी, तो तुम कहाँ जा रहे हो? तो तुम यहाँ मेला देखने जा रहे हो। यहाँ पर जानवरों का बहुत सारा मेला लगा हुआ है। वाह कितने प्यारे प्यारे हैं। ये तो कितनी प्यारी गिलहरी है। वाह वाह वाह, ये कितना प्यारा पैरेट है। पैरेट की नाक कितनी पतली है। वाह वेरी नाइस। और यहाँ पे तो एलिफेंट भी है। एलिफेंट ने बॉल पकड़ रखी है। वेरी गुड। ओहो, कितने प्यार से चल रहा है। यहाँ पर तो लॉयन भी है। वेरी गुड। तुम क्या कर रहे हो? तुम्हारा तो एक्सीडेंट हो जाएगा, तुम्हें यहाँ से हटना पड़ेगा। तो तुम्हारे लिए डंपर मंगवा के तुम इसमें लोड हो जाओ, ठीक है? तो चलो इनके लिए डंपर लेने चलते हैं। ये रहा डंपर, आ जाओ डंपर, तुम इसमें लोड कर दो सारे जानवरों को। चलो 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 चलो। लोयन तुम भी यहाँ पर आ जाओ। वेरी गुड वेरी गुड। और कहाँ गए तुम्हारे दोस्त? ये रहा एलिफेंट, एलिफेंट को भी रखते हैं। और अब ये पैरेट है, पैरेट को भी यहाँ रख देते हैं। और क्या है? और यहाँ पर तो ये रैबिट भी है। ये गिलहरी यहाँ पर आ गई। और ये मूंगी क्या कर रहा है? पर जाएगा। चलो मूंगी तुम भी यहाँ बैठ जाओ। चलो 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 चलो। ओ वाओ, ये कितना प्यारा ऑटो है। वाओ, ये तो बहुत ही प्यारा ऑटो है। बेबी तुम यहाँ पर पटरियों पर क्या कर रहे हो? तुम मर जाओगे। चलो तुम दूध पी रहे हो तो तुम बाहर आके पी लो। चलो चलो चलो, तुम अपने भाई के पास आ जाओ। चलो वेरी गुड वेरी गुड। ओह नो, ये क्या? यहाँ पर तो ट्रेन पलटी हुई है, अपनी पटरियों से उतरी हुई है। इसे ठीक करना पड़ेगा, पर कैसे किया जाए? इस ट्रेन को ठीक करने के लिए तो इसे लोड करना पड़ेगा, और लोड करने के लिए जेसीबी चाहिए। वाओ, यहाँ पर कितनी बड़ी जेसीबी है। चलो जेसीबी तुम इस ट्रेन को अपने हाथ में रख लो, क्योंकि ठीक करके आना है। चलो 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 चलो, यहाँ पर चलो ट्रेन चलो। वेरी गुड। चलो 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 चलो। अब तुम जेसीबी इस ट्रेन को ले जाओ, क्योंकि ये बहुत खराब हो चुकी है। चलो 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 चलो, ये अपनी पटरियों से उतर गई थी, अभी इसे ठीक करने जाना है। चलो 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 चलो। ओह नो, यहाँ पर तो एक डिब्बा भी पड़ा है, पर ये पटरियों से नीचे कैसे पड़ा है ट्रेन का डिब्बा? तो जैसे भी तुम इसे भी लोड कर लो अपने ऊपर। ओह नो, ये क्या? यहाँ तो बाइक गिरी हुई है, और यहाँ बेबी का एक्सीडेंट हुआ हुआ है लग रहा है। ओह नो, पर ये एक्सीडेंट हुआ कैसे? चलो चलो चलो, बाइक को सीधा करना पड़ेगा और बेबी के उसके ऊपर बिठाना पड़ेगा। बेबी को तो बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई है, ये बेबी रो भी रहा है। चलो इसे डॉक्टर के पास लेकर चलते हैं। चलो बेबी चलो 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 चलो। और आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। ओके बाय।